सारे मतलब बहुत सारा मान सत्कार थैंक यू सो मच तो जिहड़े मेरे वीर दी अंदर गड्डियां खड़ियां प्लीज अपनी गड्डियां साइड पे कर लो साडे बड़ी खूबसूरत आवाज मैडम रजनी जैन आर्यन जी तो कमल शाह जी पहुंच चुके हैं दरबार से आज थोड़िया बड़ी खूबसूरत आवाज आ और परमजीत अंकल जी वो भी सब पहुंच चुके हैं हाजिर थोड़िया क्योंकि जितने मेरे वीर बच्चे खड़े अपने बच्चे बैठ जाओ क्योंकि किसी पास हवा लगे बैठ जाओ जब कुछ बैठा नहीं मेरी सुन लगी कहते अंगूरा दी वेल ना अंगूर लगते देखे अंगूरा दी वेल ना अंगूर लगते देखे मरूदा के बूटे ना मरूद लगते देखे इधर बांस ना लगते लगे पहली बारी देखे बैठ जाओ भाजी तुम भी बैठ जाओ क्या बात आप थोड़े सारे ने बैठ के हाजिर लिखवाड़ी आप और साढ़े बड़ी खूबसूरत आवाज पंजाब की ब्यूटी जोड़ी क्योंकि मैं जनरल मंच का सदा देना चाह रहा जनाब अमरीक सिंह बल जी अमनजीत सोनिया जी क्योंकि दो गाने की हाजिरी के नाल आज क्योंकि किसी का हुक्म आता क्योंकि आप सारे ने हुक्म में रह गए थोड़ा दो गाने की हाजिरी आई